तो गाइस आज हम खेलेंगे ये हॉरर ट्रेन वाला गेम जो कि हमने यूट्यूब पर बहुत लोगों को खेलते हुए देखा है। ठीक है भाई, इसके ट्रेन जो है ना, सो जाऊं भाई। ये बाथरूम देखो इसका, बाथरूम में बैठ के तुम खाना खा लो भाई। यार ये खुलता नहीं है यार, खुलता नहीं है ये। बटन दबाने की तो कोशिश करता हूँ। अरे टेलीफोन पड़ा है, कॉल लगेगा टेलीफोन पे, लगा के देखूँ क्या? चलो लगाता हूँ ना, आवाज़ आ रही है खाली बस। चलो पीछे जाके देखता हूँ एक बार, पीछे वाले गेट से जाके देखूँगा। एरो उस तरफ है। अरे गेट ये था ना पीछे वाला, खुल भी नहीं रहा भाई, गलत गेट खोल रहा था। हाँ इस तरफ जाऊँ वही, एरो इस तरफ हो गया, मतलब वो सीधा गेट बन गया। अब ये सीधा गेट बन गया। छी भाई क्या है? मतलब जो भी गेट खोलो सीधा ही बन जाएगा। चलो ठीक है भाई। तो हम 7वें नंबर की बोगी में हैं। ठीक है भाई, ट्रेन देखो भाई, ट्रेन है जो ये एक ट्रेन बेच दो और इंडिया की सारी ट्रेनें बेच दो। ये एक साइड, बाकी सारी ट्रेन एक साइड। भाई ये बंदा सो रहा है यहाँ पे। ठीक है कोई बात नहीं। मतलब इसमें होता कुछ ऐसा है, कुछ एबनॉर्मल एक्टिविटीज़ होती है, तो अगर हमने वो देख ली तो हमको पीछे जाना पड़ता है। ठीक है, और अपन ने नहीं देखी तो अपन को फिर आगे जाना पड़ता है। ये एक लड़का हमको देख रहा है भाई, इसकी बहन, ये इसकी बहन होती है ना, या मम्मी होती है, क्या पता कौन होती है। ठीक है, मम्मी तो नहीं लग रही, जवान थी। तो हेडेड टू टोक्यो। ठीक है भाई, टोक्यो जा रहे। कुछ मेरे को उसमें ऐसा दिखा तो नहीं, इसलिए मैं आगे चला गया। पर ये 7वीं बोगी में ही हूँ, कुछ था ही नहीं वहाँ पे, फिर भी 7वीं बोगी में ही हूँ। कुछ एबनॉर्मल था क्या वहाँ पे? ठीक है भाई, ये आदमी सो रहा है यहाँ पे। सोता रहे भाई, सोता रहे, कोई बात नहीं। आँख खोल के सो रहा था भाई वो। चलो चलते हैं अपन। こんにちは。 भाई ये लड़का, हे मिस्टर 何してるの？ व्हाट्स रॉन्ग। また会ったね。 अंग्रेजी बोल रहा है। आर यू お兄さんもゲームをしに来たの？ Does that mean you are here? 僕めっちゃ楽しみ。ゲームखेल लो। お姉ちゃんが起きないから暇なんだ。 I was really bored here because हाँ ये इसकी सिस्टर है ना, मम्मी होती नहीं भाई, वो जवान है। No matter how long I 僕待っても、でもお兄さんがゲームしてくれるから、もう大丈夫。 play the game I feel better。 ゲームのルールは知ってる？ ठीक है, हाँ मेरे को रूल्स पता है, कुछ भी फालतू देखो तो पता ही है। ऐसा है, नो द रूल्स। यस 僕をからかおうとしてるね。 नो यू डोंट भाई, पता है फिर भी नो यू डोंट कर रहा है। द रूल्स 変わったことがあったら戻る。簡単でしょ？ゲームを終わらせる方、それは0号車まで行ってそのトイレの車両は変わったことは起こらないから、もう一回説。 डैश रूम में कोई よかっ हरकत た。 नहीं होती। じゃあ後でまた会おうね。 मतलब इसमें ज़्यादातर कुछ नहीं है, मतलब कुछ तुमको भूतिया दिखे तो तुमको पीछे भग जाना है, और तुमको कुछ ना दिखे तो तुमको आगे जाना है। ठीक है, तो भाई आगे बढ़ते गया मैं। तो यहाँ पे देखो कुछ भूतिया, मतलब कुछ एबनॉर्मल दिखे तो भाई, लड़का नहीं है यहाँ पे। बैठ जाऊंगे पास में, बगल में। देखो देखो, दरिंदगी चेहरे से टपकती है, नंबर 1 का कमीना है। छी छी छी, आंखें देखो, नीयत में खोट, साफ नजर आता है, हवस से भरी हुई। वे इसकी शक्ल नहीं दिख रही लड़की की, सुंदर तो है लड़की। बैठ जाऊँ बगल में, नहीं बैठ पा रहा भाई। ठीक है भाई, कुछ मेरे को दिख नहीं रहा, लड़का गायब है खाली। और ये आदमी, भाई ये आदमी भी जग गया, ये सो रहा था शायद, है ना, तो ये भी शायद एबनॉर्मल में काउंट होगा। तो पीछे चलते हैं। ठीक है, तो पीछे, हाँ 6th वाले पर आ गए। ये देखो फिर से सो गया, अभी जगह हुआ था फिर से सो गया भाई। लाइटें बंद हो गई भाई, एबनॉर्मल है भाई। ऐसा हो
लट के ऐसा हो जाए किसी ट्रेन में, ठीक है, और खाली ट्रेन हो, लोगों के गुर्दे फट के हाथ में आ जाएंगे, ठीक है। तो वो भी एबनॉर्मली था। 5वें नंबर की बोगी में आ गया, ठीक है। लड़का नहीं था वहाँ पे यार, लड़का अभी भी नहीं है, तो ये भी मेरे ख्याल से एबनॉर्मल ही होना चाहिए। तो पीछे जाता हूँ मैं, ठीक है। वो बोला मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँगा, तो उसको उधर ही बैठा रहना चाहिए। एबनॉर्मली है नहीं यार, वो लड़का शायद सच में उठ के चला जाता है। 7वें पर आ गया ना मैं दोबारा, ठीक है भाई। अब जाके देखता हूँ लड़का है कि नहीं है वहाँ पे। भाई कुछ हुआ, ये गेट खुला ऑटोमेटिकली। कौन है भाई, खोल के देखूँ, कोई नहीं है। वो लड़का नहीं था वहाँ पे बैठा हुआ, मैं अभी बकता देखा, ठीक है। वो बस गेट खुद ही खुला खुद ही बंद हुआ। एबनॉर्मल है भाई, एबनॉर्मल है, ठीक है भाई। सब चीज़ों को अच्छे से देखना पड़ेगा मेरे को, पता है कुछ यहाँ पे मेरे को एबनॉर्मल दिख नहीं रहा यार, कुछ एबनॉर्मल नहीं दिख रहा मेरे को ज़्यादा। ये पहले गेट बंद हो गया था, लड़की वैसी की वैसी बैठी है, ठीक है। चेयर भी देख लूँ अच्छे से। हाँ भग जाऊँ क्या सीधे? एबनॉर्मल नहीं लग रहा मेरे को कुछ भी। लड़की अभी भी कोई भी जगी नहीं है। भाई नहीं था वहाँ पे कुछ भी एबनॉर्मल। 5वें पे आ गया ना मैं। एबनॉर्मल होता तो पता लग जाता, या मैं वापस से 7वें पे आ जाता। अभी देखता हूँ क्या एबनॉर्मल है क्या एबनॉर्मल नहीं है। सब ठीक ही लग रहा है मेरे को अभी भी। ठीक ही लग रहा है भाई। कुछ है नहीं, महसूस हुआ मेरे को कुछ है, फिर कुछ मेरे को लग रहा नहीं है। अब उसमें था नहीं तो हो सकता है यार इधर हो, है ना। जाऊँ क्या आगे? मेरे को कुछ लगा नहीं वहाँ पे एबनॉर्मल। भाई वहाँ पे क्या एबनॉर्मल था भाई, मेरे को तो कुछ दिखा ही नहीं वहाँ पे एबनॉर्मल होने लायक। ठीक है भाई, पता ही नहीं क्या था भाई। तुम लोगों को लगे ना वो 5वें नंबर पे जब अपन गए थे वहाँ पे कुछ एबनॉर्मल था क्या, तो मेरे को कमेंट कर देना क्या एबनॉर्मल दिखा भाई तुम लोगों को। मेरे को नहीं दिखा। 7वें पे है ना, तो एक काम करता हूँ मैं 6 तक तो भाग के जाता हूँ, है ना। कुछ एबनॉर्मल होगा तब भी 6 में जाऊँगा, नहीं होगा फिर 7 में होगा, फिर भगूँगा फिर। मतलब कभी कभार ऐसा होता है कुछ नहीं होता तो सीधे भग जाऊँ, और कुछ होता है तो पीछे भगो। भाई आंखें है भाई, क्या ये आंखें खिड़की पे भी दिखेगी? नहीं भाई, देख रही आंखें, अभी भी देख रही है। मेरे को देख रहा था मेरे को वहाँ से, क्या अभी भी आंखें है? हाँ भाई आंखें है। गेट खोल के देखूँ क्या कौन है पीछे? भाई कौन है गेट के पीछे? कोई नहीं है। आंखें गायब हो गई भाई। खिड़की पर आ गई क्या? नहीं, खिड़की पर नहीं आई भाई। मैंने एक वीडियो में देखा था खिड़की से भी आंखें देखती है, तो मेरे को गेट से क्यों देख रही है भाई? अंदर आ गई मतलब। हाँ एबनॉर्मल ही था भाई, इसलिए 5th पर आ गया मैं। चलो वापस से। आप पिछली बार 5th पे पता नहीं क्या था, कुछ तो दिखा शायद मेरे को, कुछ नहीं है भाई। महसूस ज़्यादा होता है, मतलब जब जैसे जैसे आगे बढ़ रहा हूँ ना, मैं महसूस ज़्यादा कर रहा हूँ मैं चीज़ें। भले ही कुछ नहीं हो रहा, कुछ दिख नहीं रहा, फिर भी पता नहीं महसूस कर रहा हूँ चीज़ें।
आराम से सब चेक कर लूँगा भाई, चेयर कुर्सियाँ, ठीक है भाई। अंधेरा हुआ थोड़ा सा, होता था क्या? अब तो मेरे को पता भी नहीं लग रहा भाई, अच्छे से जांच कर लो। कुछ नहीं लग रहा भाई, आगे जाऊं क्या? चलो भाई, कुछ नहीं था दे भाई। वापस से वहाँ पे मेरे को 5th में दोबारा कुछ नहीं दिखा भाई। वापस से 7th पे आ गया, फिर से कुछ था क्या यार वहाँ पे यार? क्या मजाक है, मेरे को कुछ तो दिख रहा नहीं है। 6th पे चलते हैं, 7th पे आ गए रिपीट। अगर वापस से 7th ही आया दोबारा कोई बात नहीं, 6th आ गया चलो, मतलब कुछ था ही नहीं वहाँ पे। आंखें दिख रही है क्या वापस? नहीं, आंखें तो नहीं है। लड़की सो रही है अपनी जगह पे भाई, जूम करके देखना पड़ेगा क्योंकि पता ही नहीं क्या ही एबनॉर्मल हो रहा है। 5th में कुछ है पर 5वें में मेरे को कुछ दिख नहीं रहा क्या है वहाँ पे, ठीक है। बिल्ली की फोटो मस्त थी, ठीक है भाई। कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं है, इधर भी कुछ भी नहीं है। वही गेम जब ख़त्म होता है ना, मेरे साथ बहुत बुरी चीज़ होती है, दिखाऊंगा वीडियो में आएगी। फिर से यार 5th में आ गया। 5th से मैंने 2 बार रिटर्न बैक मारा है पर मेरे को कुछ नहीं दिखा 5th में, पता है। पता नहीं एबनॉर्मल क्या है यहाँ पे, क्या नहीं है। कुछ भी नहीं है, है क्या? कुछ नहीं है। लड़की सो रही है, कुछ नहीं है भाई। ये बैग भी ध्यान रखूँगा मैं, बैग है ना ऊपर, क्या पता बैग गायब कर दे। कुछ ही नहीं है भाई, इधर भी कुछ नहीं है, इधर भी कुछ नहीं है, कोई भी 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 नहीं है, कुछ ही नहीं है भाई। है क्या इसमें 5th वाले में भैंस की? मेरे को वही नहीं मिल रहा यार। क्या है भाई, सीटें खाली पड़ी है, ठीक है भाई, भग के जाओ भाई। कुछ दिखा? अरे अरे भाई, आदमी सीट के नीचे है, आधी बॉडी का है इसकी। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। चलो तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा, बता रहे हैं हम। अरे भाई, किसी ने मार के फेंक रखा है क्या इसको? भाई सो रहा है सीट के नीचे भाई, कहाँ पर बैठा हुआ था? कि ये पहले भी 5th में सीट के नीचे था जब मैं पहले 5th से 2 बार रिपीट हुआ भाई। ये तो एबनॉर्मल ही है भाई, खाना पीना पड़ा हुआ है यहाँ पे, चीजें पड़ी है, उठा के देख सकता हूँ क्या? क्या लिखा है ये? घंटा ही समझ नहीं आ रहा। ओहो, लड़की बनी हुई है भाई, ठीक है। कैन खा नहीं सकता क्या यार? और भी सामान उठा के देखूंगा भाई। सीटें कैसी टूटी फूटी पड़ी है, नॉर्मल ही है, पूरा पूरा एब नॉर्मल है ये तो, कुछ नहीं है। हाँ यहाँ पे देखो कुछ है, काम का सामान है गाइस। रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। और देखूंगा, रुक जाओ। कुछ नहीं है भाई। भाई काम की फोटो कहाँ पर बनी हुई है? काम का नहीं है क्या यहाँ पे कुछ और? ना ना ने नहीं भाई, नहीं, फालतू फोटो थी उसमें, दूसरे दिख गया। नहीं ना भाई, वो क्या है ब्लैक ब्लैक? मज़ा नहीं आया। नो नो, ये भी नहीं भाई। क्या सीटें कैसे आड़ी टेढ़ी लगी है भाई? ये लड़की तो अपनी जगह ही सो रही है,
खाना का इतना सामान पड़ा है। अरे अरे मिला, कुछ मिला भाई, क्या बात है। रख दो वापस से उसी जगह पे, कोई बात नहीं। भाई ये क्या है, कुछ है अंदर, खुलेगा नहीं क्या? अरे कहना क्या चाहते हो? भाई सीट सीधी है उल्टी है, पता ही नहीं चलता। हाँ पीछे की ये है ना, एबनॉर्मल है भाई। पूरा पूरा किसी 4 लोगों के बैठने के लिए जगह है ये, ठीक है। ठीक है भाई। भाई इतनी एबनॉर्मेलिटी देखने के बाद अपन अब यहाँ पे आ चुके हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या क्या अब एबनॉर्मल है कि नहीं है देखने दो। भाई वो आदमी कैसा सोया पड़ा था मजाक से हटके चेयरों के नीचे, अब तो चेयर के नीचे भी देखना पड़ेगा भाई, कुछ है तो नहीं। ठीक है भाई, कुछ भी नहीं मिल रहा मेरे को तो, आंखें है नहीं वहाँ पे, ठीक है। मैडम सो रही है, ठीक है। वे इसका पति वहाँ पे बैठा हुआ है, शायद ये इसका पति है, दूर बैठा हुआ है ना। कुछ नहीं है भाई। तब गया मैं तो, ढूंढते ढूंढते कुछ तो मिल तो रहा है नहीं। तीसरे पे पहुंच गया भाई, तीसरे पे पहुंच गया। 3, 2, 1 भाई अच्छे से देखना पड़ेगा भाई, इतने आसानी से तो आगे बढ़ूंगा नहीं मैं। जूम कर करके देखेगा इस, कुछ नहीं है यार। क्या है यहाँ पे? जाऊं क्या आगे? चलो भाई। भाई दूसरे पर आ गया भाई। वहाँ पे कुछ नहीं था तो यहाँ पे कुछ होगा शायद। पहले आगे बढ़ जाऊं, अभी ऐसे चेक करूंगा। कुछ नहीं है, बैग उधर ही पड़ा है। ये सोई रही है लड़की। नथिंग हियर, नथिंग देयर, नो नो। तो ये कुछ पड़ा हुआ है क्या? उठ नहीं रहा, कुछ है ये तो। इधर भी है। भाई शायद वो सीटों के पास में लगा हुआ कुछ है। तो कुछ नहीं है भाई, क्या है? यहाँ पे कुछ एबनॉर्मेलिटी दिख रही है क्या? सही बोल रहा हूँ ना मैं? सब सही है, बराबर एक जगह पर ही है। आदमी सो रहा है, जगह नहीं है। मेरी बांझ की नज़रों से कुछ चीज बच के तो निकलती तो नहीं है वैसे। है क्या यहाँ पे? मैं अच्छे से चेक करूँगा भाई, सेकंड पर हूँ। चेहरे भी ठीक है। ऐसा हो सकता है कि कभी 2 जगहों पे कुछ भी नहीं है। अच्छे से चेक करो भाई, पड़ा रहा है भाई। तेरे को खिड़की से फेंक दूँ? खिड़की यही बनता है। दिखाएगा तुम लोगों को कुछ?
बैग भी है ऊपर। आगे जा रहा हूँ मैं यार, मैं फिर थोड़ा डर लग रहा है, क्या करूँ। देख लो एक और बार भाई, एक तो पीछे खींच रहा है, खींच रहा है। कुछ है तो नहीं, देखो कोई पीछे खींच रहा है, तो बाद में पता चला मैं ही कुछ करता हूँ। थोड़े मेरे हाथ भी ऐसे हो रहे हैं ना, क्या बोलूँ मैं। ठीक है, मेरे जो थोड़े हाथ हैं वो भी आगे पीछे हो रहे, पता है। कुछ नहीं दिख रहा मेरे को। 10 बार तो राउंड काट चुका हूँ अब तक। पीछे नहीं जाऊँगा, आगे ही जाऊँगा भाई। कुछ नहीं है तो कुछ ही नहीं है, तो पीछे तो नहीं जाऊँ, पहले देख लूँ और अच्छे से भाई, धीरे धीरे। बैठा है क्या सीट पे? हाँ भाई, साफ है, गंदी तो है नहीं भाई। मेरा दिल नहीं मान रहा भाई, वो इससे पिछला वाला खाली निकल गया था भाई, ये खाली नहीं हो सकता ना यार। कुछ है क्या? कुछ महसूस हुआ वापस से मेरे को कुछ, पर कुछ है ही नहीं। मेरा दिल नहीं मान रहा, छोड़ो रे यार, आगे चलो। ठीक है भाई, भाई था, देखा कुछ था वहाँ पे भाई। वापस से मैं 7वें पे आ गया ना, इसका मतलब कुछ था। 6ठे में चलो रे यार, दिमाग ख़राब हो गया। मेरे को कमेंट करना भाई, ये दूसरे पे भी क्या था जो मैंने देखा नहीं। एक तो 5वें पे, ठीक है, जो इससे पहले 5वां था ना, जिससे अपन वापस से 7वें पे आए थे, तो उसका कमेंट करना। ठीक है, उस पे क्या था, और अभी ये दूसरे वाले पे क्या था। 5 और 2 7 2 बार रिपीट हो गया। अभी कुछ था पिछले 7 में, 6 पे आ गया ना। ठीक है भाई, ये दोबारा जगा हुआ दिख रहा है, एबनॉर्मल है। चलो भाई, बकवास भाई, दिमाग ख़राब हो गया दूसरे पे जाके भाई। इतना आगे जाके फिर पीछे आ गया ना भाई। भाई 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 भाई, दिल हाथ में आ गया। मजाक से हट के ये किसके हाथ निकल रहा है भाई रे भाई। मजाक से हट के ऐसा असलियत में हो जाए ना, क्या ही बोलूँ मैं, क्या ही हो जाए उस बंदे के साथ में, उसकी फट जाए। गाली नहीं बक सकता, ठीक है, बोलना तो कुछ और चाहता था भाई। अंधेरा हो गया भाई, फिर अंधेरा हो गया, कोई आ ना जाए, बहुत एबनॉर्मल है भाई पूरा पूरा। भाई तीसरे पर आ गया दोबारा भाई। ध्यान से भाई, बहुत ध्यान से जाना पड़ेगा। कुछ नहीं दिख रहा। ये तो सोई हुई है, ये एक बार भी नहीं जगी है ना। उसने बोला था माय सिस्टर इज स्लीपिंग। तो बहुत देर हो गए सोते हुए इसको। कुछ दिख रहा है क्या भाई? कुछ नहीं दिख रहा। एलो बना हुआ है नीचे, आगे पीछे कहीं पे भी चल जाओ, वरना आगे जाओ वरना पीछे जाओ। क्या है यहाँ पे? भी कुछ नहीं है। सीटें बराबर लाइन में लगी हुई है भाई। भाई ट्रेन देखो साफ कितनी है, मतलब नीचे भी ऊपर की लाइट चमक रही है। कहीं बोलूँ, आगे चलते हैं। मजाक से हट के, तीसरे में कुछ नहीं था, फिर से दूसरे पर आ गया ना मैं। ठीक है भाई,
पहले दूसरे में कुछ दिखा था, नहीं कुछ नहीं दिखा था, सॉरी। ठीक है, इसमें दिखा है ये आँख दिखी है वापस से, तो आँख दिख रही है मतलब पूरा पूरा एबनॉर्मल ही है ये। तो पीछे चलते हैं। ठीक है भाई, गेम को मेरे को लग रहा है दया आ गई है ना। तो इसमें क्या एबनॉर्मल है अब भाई? कुछ एबनॉर्मल दिख नहीं रहा मेरे को। ठीक है भाई, गेट के पीछे कुछ तो था, उसने गेट खोला। ठीक है, आगे चलते हैं वापस से अपन पीछे। सॉरी, यहाँ पे क्या ही एबनॉर्मल होगा? कुछ भी एबनॉर्मल नहीं है। अरे नहीं, एबनॉर्मल है भाई। चेयर उल्टी सीधी लगी हुई है, लड़की इधर थी उधर पहुंच गई। बहस की मेरा ध्यान पता नहीं कहाँ पर है। ये एबनॉर्मल है तो सही। जमीन आसमान पे, आसमान जमीन पे पहुंच गया भाई। पीछे भगो भाई, एबनॉर्मल ही एबनॉर्मल है। सिंगल एरो आ रहा है नीचे सामने की तरफ जाने का। जाऊं क्या? पर क्या पता है। चलो चलते ही है। बहस की एक ही तो एरो आ रहा है, बोल रहा है एरो आगे जाओ। क्या भाई, आगे चलते हैं। अटेंशन प्लीज। ठीक है, we have stopped momentarily due to an injury। ठीक है भाई, there's no plan for the train to stop at this moment। Please excuse the delay। ठीक है भाई, excuse the delay। भाई ये ब्लैक स्क्रीन क्या हो गई गेट खोलने के बाद? इसी के लिए मैं बोल रहा था, ये पता नहीं गेम कंप्लीट करते क्या हो गया था। ये ढंग से समझ ही नहीं आ रहा क्या हुआ ये, कि भाई गेम कंप्लीट हो गया कि गेम कंप्लीट नहीं हुआ, ये चीज़ समझ में नहीं आ रही मेरे। चलो कोई बात नहीं गाइस, आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू, एंड फिर मिलते हैं हम दूसरी वीडियो में। बाय बाय। ये पता नहीं ब्लैक से हट भी नहीं रहा, ये मतलब यही वो हो गया, पता नहीं क्या। पर आई एम पॉजिटिवली श्योर कि ये गेम क्रैश तो हुआ नहीं है। जॉयस्टिक प्रॉपरली मूव कर दी है मेरी। ठीक है, गेम क्रैश नहीं हुआ, पता नहीं क्या ही हो गया, मतलब अटक गया कहीं पे ये। चलो छोड़ो गाइस, बाय बाय, टेक केयर, हैव अ नाइस डे।